हेलो व्यूअर्स, हमने अमेज़न से ये मैजिक बुक ऑर्डर की थी। उसका अनबॉक्सिंग और डेमो वीडियो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। मेरा फ्रेंड इसका अनबॉक्सिंग कर रहा है और ये बुक्स रिव्यूएबल है। इस सेट में हमें 4 बुक्स और एक पेन और 10 रिफिल्स मिली है उसके साथ। इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी, आप वहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं। अभी तो मेरा सन मस्ती के मूड में है, तो मैं ही आपको इसका डेमो दिखा देती हूँ। देखते हैं ये कैसे वर्क करता है। लेट्स सी। थोड़ी देर बाद जब हमने देखा तो इट वाज ऑलमोस्ट गॉन। वाओ, इट रियली वर्कड, वर्थ बाइंग है। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो।